दोस्तों, एक ईगल का घोंसला इतना बड़ा होता है कि उसमें 6 फीट का आदमी आराम से सो सकता है। आसमान के तेज तरार और सातिर कहे जाने वाले इस शिकारी का एक अलग ही एटीट्यूड। दरअसल यह अपना घोंसला कभी नहीं बदलते हैं। जैसे कि बाकी पक्षी अपने मौसम के हिसाब से अपना घोंसला बदल लेते हैं। गर्मियों में ठंडे स्थान पर चले जाना और ठंड में गर्म स्थान पर अपना घोंसला बना लेना, लेकिन ईगल ऐसा कभी नहीं करता। भले ही कितनी गर्मी पड़े और माइनस डिग्री टेम्परेचर में चला जाए, वह मरते दम तक अपना घोंसला नहीं छोड़ता। वही बाकी के पक्षी किसी भी तरह का कोई भी खतरा महसूस होने पे अपना घोंसला बदल लेते हैं। यही ईगल को किसी भी प्रकार का कोई खतरा नहीं होता है। यह पहाड़ियों की चोटी पे अपना घोंसला बनाते हैं और आसमानों पे राज करते हैं। फैक्ट नंबर 2, एक ब्लू व्हेल के नए बच्चे जन्मे का जीभ का आकार एक कार के बराबर होता है। वैसे आपके पास कौन सी कार है, हमें कमेंट करके जरूर